बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, वेलकम टू आपका अपना किचन विद रमशा दिल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको हर मुश्किलात परेशानी से बचाए, आमीन। आज हम बनाएंगे चीज़ी मैक्रोनी पास्ता, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें मैंने पानी शामिल कर दिया है और चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है। पानी पकना शुरू हो जाए तो इसमें 1 टेबलस्पून हम नमक शामिल कर देंगे। पानी का बॉईल होने का हम इंतज़ार करेंगे कि थोड़ा बॉईल हो जाए। उसके बाद हम इसके अंदर मैक्रोनी मैंने लिए हैं वो हम पूरा पैकेट इसमें शामिल कर देंगे। तकरीबन इसको 5 से 7 मिनट लगते हैं बॉईल होने के लिए। इस तरह हम चम्मच चला देंगे ताकि मैक्रोनी जो चिपके हुए हैं वो भी खुल जाएं। और 5 से 7 मिनट बाद ये बॉईल हो चुके हैं। मैंने चूल्हा बंद कर दिया है। अब हम इस तरह इसको हाथ से चेक कर लेंगे। ये बिल्कुल गल चुके हैं। अब मैंने इसका पानी जो है वो एक्स्ट्रा निकाल दिया है। अब इसमें ऑयल शामिल किया है 2 टेबलस्पून और अच्छी तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे। इससे ऑयल डालने से ये होता है कि जो मैक्रोनी है वो चिपकते नहीं हैं। अब हम सॉस रेडी करते हैं, जिसके लिए मैंने सबसे पहले एक पैन लिया है और इसमें मैं इस तरह टमाटरों पे कट लगाकर ऊपर से चारों तरफ इस तरह कट लगाकर रख दूँगी और इसको हम बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब ये बॉईल हो जाएंगे तो इसका छिलका ये देखें आराम से उतर जाएगा। ये इसलिए ये कट लगाने से आराम से छिलका फिर इसका उतर जाता है। ये हम चिकन की फिलिंग रेडी कर रहे हैं। अब मैंने एक चॉपर ले लिया है जिसमें जो 3 टमाटर थे वो हम इसमें शामिल कर देंगे और ये पिसा हुआ ज़ीरा है 1 टीस्पून वो हम शामिल कर देंगे। उसके बाद मैंने एक प्याज लिया है वो इसमें हम शामिल कर देंगे। प्याज शामिल करने के बाद लहसुन लिया है मैंने 4 क्यूब्स वो हम इसमें शामिल कर देंगे। लहसुन शामिल करने के बाद 2 हरी मिर्चें ली हैं। नमक लिया है 1 टीस्पून और अब हम इन चीज़ों को चॉप कर लेंगे। अच्छी तरह से इनको ग्राइंड करना है। ये देखें ये चीज़ें बिल्कुल सही तरह ग्राइंड हो चुकी हैं। अब हम चिकन फिलिंग रेडी कर लेंगे। सबसे पहले मैंने ऑयल लिया है। ऑयल लेके उसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है जो बिल्कुल बारीक चॉप करके मैंने काट ली थी और इसको हमने सिर्फ इसका एक बिल्कुल लाइट सा कलर चेंज करना है, इसको ब्राउन नहीं करना। सिर्फ और सिर्फ प्याज का हल्का सा कलर चेंज करना है। कलर चेंज हो जाएगा तो 1 टीस्पून इसमें मैंने डाला है लहसुन पाउडर और उसके बाद हम चिकन शामिल कर देंगे। चिकन मेरी आधा किलो से भी कम है, यानी कि 300 ग्राम चिकन है टोटल। अब चिकन का कलर चेंज कर लेंगे, इसको फ्राई करके इतना फ्राई करना है कि चिकन का कलर बिल्कुल चेंज हो जाए। ये देखें कितना ज़बरदस्त कलर आ चुका है चिकन का। अब मैं इसमें पिसे हुए मिर्चें 1 टेबलस्पून शामिल कर दूंगी। उसके बाद ये चिकन टिक्का मसाला लिया है मैंने नेशनल का 2 टेबलस्पून वो हम इसमें शामिल कर देंगे। काली मिर्चें हैं ये भी 1 टेबलस्पून है, ये इसमें शामिल कर देंगे। और नमक हस्बे ज़रूरत या मैंने 1 टीस्पून लिया है, ये भी बिल्कुल नमक परफेक्ट रहा था। अब इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। पहले मसालों को चिकन में मिक्स करेंगे। ये देखिए मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद वो जो हमने पीस कर रखे थे ना टमाटर जो बॉईल किए थे, अब वो टमाटर हम इसमें शामिल करेंगे। इसको पहले अच्छी तरह मसाला मिक्स कर लेंगे। अब वो टमाटर की जो पेस्ट बनाई थी, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज और लहसुन, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। आपने इसमें अब पानी बिल्कुल नहीं डालना, ठीक है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। अब ये इसी के पानी में चिकन गल जाएगी। ये देखें चिकन भी गल चुकी है और इतना मसाला इसका आपने छोड़ना है क्योंकि मैक्रोनी जो है वो तो बिल्कुल हमने बॉईल किए हुए हैं। अब वो मैं थोड़े से इसमें शामिल करूँगी। थोड़े थोड़े करके आप शामिल करना तो ज़्यादा आसानी होती है मिक्स करने में। पहले मैं थोड़े से शामिल करूँगी और इनको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी ताकि मैक्रोनी भी जो है वो भी अच्छे स्पाइसी से बन जाए।
ये देखिए, इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। बाकी भी मैक्रोनी में थोड़े थोड़े से करके डाल के उनको मिक्स करती जाऊँगी। ये देखिए, मैंने बाकी भी मैक्रोनियों को मिक्स कर लिया है। अब चलते हैं वाइट सॉस की तरफ। तो जिसके लिए मैंने लिए हैं 3 टेबलस्पून मक्खन, अनसॉल्टेड, सॉल्टेड, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें डाल सकते हैं। ये वाइट सॉस अब हम बना रहे हैं। इस चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है। अब मैं इसको मक्खन को पिघला लूँगी, ठीक है। उसके बाद ये मैंने 3 टेबलस्पून मैदा डाला है, जो कि मैंने छान लिया था, वो हम इसमें शामिल कर देंगे और इसको मिक्स करेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको हम एक तरह से भूनना है हमें इसमें मक्खन के साथ, ठीक है। इसका कलर चेंज होने तक हल्का सा इसका हमने कलर चेंज करना है और बिल्कुल लो मीडियम पे आपको इसको करना है कि ये जो मैदा है वो जले नहीं बिल्कुल भी। ये देखें, इसका कलर कितना मतलब काफ़ी हद तक कलर चेंज हो चुका है। अब मैं 1 कप दूध इसमें शामिल कर दूंगी और इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स करूंगी, ठीक है। हमें दूध की जितनी नीड होगी हम उतना ही दूध डालेंगे। वैसे 2 कप इसमें लाजमी दूध डलते हैं। ये वाइट सॉस वैसे मुझे इतनी पसंद नहीं थी, लेकिन ये जब मैंने बनाई है तो ये बहुत मज़े की बनी है, क्योंकि इसमें हमने सिर्फ मैदा और दूध नहीं डाला, बाकी भी इसमें हमने चीज़ें शामिल की हैं। अब इसको हम हल्के मतलब इस तरह चलाते जाएंगे और इसका कलर देखें बिल्कुल चेंज हो गया। उसके बाद 1 टीस्पून हमने कुटी हुई मिर्चें डाली हैं, 1 टीस्पून काली मिर्चें, ये इसमें शामिल करके उसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अगर आपके पास चीज़ अवेलेबल है तो आप इसमें भी लाजमी ऐड करिएगा, क्योंकि इससे ये जो वाइट सॉस है इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। इसको अच्छी तरह मैं मिक्स कर रही हूँ। इतना इसको मिक्स करना है कि ये जो वाइट सॉस है ये थोड़ी गाढ़ी फॉर्म में आ जाए। इसको मिक्स करते जाएं 2 से 3 मिनट तक कि आपने मुसलसल इसको मिक्स करते जाना है, ताकि इसमें कोई लम्स भी नहीं बनने चाहिए। उसके बाद अब मैंने ये चीज़ का पीस लिया है वो इसमें मैं शामिल कर दूंगी और इसको भी हमने मिक्स कर लिया। और ये देखें, ये सॉस बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और ये रेस्टोरेंट स्टाइल सॉस वाइट सॉस रेडी है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, और वो भी लास्ट। सबसे पहले मैंने पतीले में नमक रख लिया है इसको प्रीहीट करने के लिए। उसके बाद एक डिश में मैं मैक्रोनी निकाल लूँगी। अगर आप चाहें तो मैक्रोनी और जो सॉस बनाई है उसको मिक्स करके भी रख सकते हैं, तो मैं अब यहाँ यही करूँगी। पहले मैंने थोड़े से मैक्रोनी डाले हैं। मैक्रोनी डालने के बाद जो मैंने वाइट सॉस रेडी की है अब मैं इसके ऊपर वो डाल दूँगी और इसको मिक्स कर दूँगी। फिर दोबारा एक और लेयर हम इसकी लगाएंगे मैक्रोनी की जो बच चुके हैं। ये देखें, इस तरह दूसरी भी लेयर मैंने लगा ली है। अब उस पर भी हम वाइट सॉस पूरी अच्छी तरह कवर कर देंगे। कवर करने के बाद इसके ऊपर मैंने मोज़रेला और चेडर चीज़ दोनों मिक्स ली हैं, वो इसमें हम शामिल कर देंगे। और इसको मैंने पतीले में रख दिया है। पतीले को मैंने पहले से प्री हीट किया हुआ था। ये देखें, चीज़ जो है वो हमारी मेल्ट हो चुकी है, लेकिन इसके ऊपर कलर नहीं आया, क्योंकि ओवन में और पतीले में यही फ़र्क होता है कि ऊपर से चीज़ रेड नहीं होती। ऊपर से क्योंकि इसको तो हीट ही नहीं मिल रही जो रेड हो ऊपर से, तो बाकी सेम वही चीज़ बनती है, बस सिर्फ ऊपर से चीज़ रेड